देख भाई, पहले क्या होता है, पिस्टन टीडीसी को रीच करने से पहले इनलेट वाल्व ओपन हो जाता है, ठीक है। फिर पिस्टन टीडीसी पे आता है, आगे आइए। फिर सक्शन स्ट्रोक ऑन हो जाता है, सक्शन स्ट्रोक ऑन हो जाता है, ये देख सक्शन स्ट्रोक ऑन हो गया। अब जैसे कि सक्शन बीडीसी पे ख़त्म हो गया। तो अब क्या, जैसे बीडीसी पे ख़त्म हो जाएगा, थोड़ा जैसे पिस्टन आगे गया क्रैंक शाफ्ट के साथ इनलेट वाल्व क्लोज हो जाएगा। इस कंडीशन में क्या होगा, वो जो चार्ज है वो चार्ज फ्लो होगा इंजन के सिलेंडर में। बाद में कंप्रेशन हो जाता है, कंप्रेशन स्ट्रोक में टीडीसी पिस्टन, इससे पहले पिस्टन मतलब टीडीसी के जाने से पहले इनलेट इग्निशन हो जाता है उसमें स्पार्क प्लग के साथ, हो गया। तो फिर बाद में पिस्टन चला गया टीडीसी पे चला गया। बाद में एक्सपांशन स्ट्रोक स्टार्ट हो जाएगा, एक्सपांशन होता है पूरा। और इनलेट बीडीसी से पहले एग्जिट वाल्व ओपन होता है, एग्जॉस्ट वाल्व जैसे